हम आपको आज के नौजवानों के द्वारा किए जा रहे स्टंट से जुड़ी खबर दिखाने जा रहे हैं। समूचे उत्तर भारत में इन दिनों भारी बारिश और नदियों के पानी में लगातार बढ़ोतरी से तबाही मची हुई है। वहीं दूसरी तरफ मिर्जापुर जिले में गंगा के बड़े पानी में लड़कों द्वारा खतरनाक स्टंट का खेल खेला जा रहा है, जिन्हें रोकने वाला कोई नहीं है। स्टंट करने वाले शर्त लगाकर गंगा घाट पर बेहद ऊंचाई से गंगा के पानी में कूदने का करतब दिखाते हैं। मिर्जापुर में शहर में स्थित नाट घाट और पका घाट पर इन दिनों बाढ़ के पानी में खतरनाक स्टंट का खेल चल रहा है। ये वीडियो शहर के मध्य में स्थित पका घाट की है, जहां पर शाम होते ही आसपास के दर्जनों लड़के घाट पर इकट्ठा होना शुरू हो जाते हैं। इसके बाद शुरू होता है गंगा के पानी में घाट के ऊपर से कूदते की स्टंटबाजी। इन लड़कों के बीच बाढ़ के पानी में यह करतब दिखाने का खेल आपस में शर्त लगाकर दिन में कई बार चलता रहता है, मगर पुलिस को इस मौत के खेल का पता नहीं है। ये लड़के बड़े आराम से घाट पर सबसे ऊंचाई वाली जगह पर चढ़ते हैं और वहीं से एक युवक के कूदने के बाद दूसरा युवक भी पानी में ऊंचाई से छलांग लगाता है। वैसे तो इलाके के लोगों का कहना है कि इस स्टंट में लड़कों द्वारा लंबी रकम शर्त के तौर पर लगाई जाती है, जिसके बाद लड़के सबसे ऊंचाई वाली जगह से कूदते हैं और जो शर्त जीतता है उसे वो जीत की रकम सौंप दी जाती है। क्या है बुरा माजरा क्या? यहाँ पे ये पक्का घाट है। यहाँ पे बहुत तेज़ी से गंगा जी बढ़ रही हैं और क्या कहते हैं, यहाँ पे लोग शर्त लगा के पानी में कूदते हैं। कल को कोई हादसा हो जाता है तो यहाँ किसी चीज़ की सुरक्षा नहीं है, और क्या कहते हैं, कल को कोई हादसा हो जाए इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? मतलब गंगा बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। कल तो पानी बहुत कम था, लेकिन आज बहुत ज़्यादा पानी बढ़ चुका है। और यहाँ पे बच्चे रोज़ शाम के समय आते हैं, यहाँ पे सब भीड़ लगती है, सब बच्चों को दिखाने के लिए कूदते हैं पानी में। अगर बच्चे को किसी हादसा हो जाता है तो इसकी जिम्मेदारी कोई ले रही है। यहाँ पे गौरतलब है कि पिछले 4 दिनों से गंगा में पानी बढ़ने की वजह से जहां बाढ़ का खतरा मंडरा रहा है, वहीं बढ़े हुए पानी पर मौज के लिए यह खतरनाक स्टंट का खेल अभी भी जारी है, जो कभी भी किसी बड़े हादसे का सबब बन सकती है। हालांकि पुलिस अधिकारी भी अब शर्त पर हो रहे इस खतरनाक स्टंट की बात स्वीकार कर रहे हैं। अधिकारियों का कहना है कि इसे रोकने के लिए सिपाहियों की ड्यूटी लगाई जाएगी। हाँ, ये जानकारी में आया है कि कुछ युवक शाम के समय में पक्का घाट और नार घाट पे स्टंट कर रहे हैं। शाम के टाइम पे वहाँ पर हार जीत की बाजी लगा करके, पैसे की बाजी लगा करके कुछ जो है नदी में डूबने का खेल खेल रहे हैं। इसके लिए सभी घाटों पे ड्यूटियाँ लगा दी गई हैं और ऐसा भविष्य में न हो, कोई दुर्घटना हो। बावजूद इसके मिर्जापुर के जिला प्रशासन या पुलिस प्रशासन ने अब तक लड़कों के ऐसे खतरनाक स्टंट को करने से रोकने के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाया है। किसी भी घाट पर पुलिस के कोई भी इंतजाम नहीं दिखाई पड़ रहे हैं, जिसके चलते आज भी शाम से शर्त लगाकर लड़कों द्वारा ऊंचाई से गहरे बाढ़ के पानी में छलांग लगाने का ये स्टंट बदस्तूर जारी है। सवाल ये उठता है कि क्या मिर्जापुर का प्रशासन किसी अनहोनी के इंतजार में है, या फिर वो इस मामले पर कोई कार्यवाही नहीं करना चाहता है, जो कि किसी खतरनाक हादसे को खुलेआम दावत दे रहा है। इसके बाद अगली खबर में हम आपको एक और खतरनाक स्टंट से रूबरू कराएंगे। तब तक के लिए देखते रहिए सबसे तेज न्यूज। सबसे तेज न्यूज के लिए मिर्जापुर ब्यूरो से इंद्रेश पांडे की रिपोर्ट। हर ताज़ा खबरों के लिए YouTube पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के लिंक को क्लिक करें और वहां सबसे तेज न्यूज के सामने की लाल आइकॉन की बटन दबाएं। साथ ही अपने कमेंट कर वीडियो को भी लाइक करें।